बोलो हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आप लोग कैसे हो? आप लोग मुझको पसंद करते हो तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो। ए चुल्लू बोलो बोलो बाबू बोलो, कह दो बाबू। इधर सुनो, बोलो मम्मी मेरी बना नहीं पाती है वीडियो, तो मैं बहुत रोता हूँ, बहुत रोता हूँ, इसलिए मम्मी मेरी वीडियो नहीं बना पाती। अच्छा अच्छा, तो आप लोग मेरी मम्मी को सपोर्ट करिए ताकि मैं वीडियो बनाने दूँ। बोलो बोलो भाई। अरे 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 अरे, गुड्डा को बुला दो। हर्षिता, हर्षिता आओ। बोलो, कहते एक प्यारा सा कमेंट कर दो दोस्तों। बोलो बाबू नाइस, बाबू क्यूट। हाँ बोलो ए, अब कोई सी वीडियो तो है नहीं, तो हम बाबू आपस में बात करके डाल देंगे, है ना। ए ऊपर नहीं जाना। ये आ, आ, रात में पैम्पर्स पहनाना भूल गया तो बिस्तरा पर लाइटिंग कर दिया, वो भी भोर में किया है 4 बजे। ये भाई कितना छोटा लड़का पर यूट्यूब पर काम करना है ना। मनीलाल मेरा नाम क्या? डी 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 मेरा नाम तो मनीलाल है भाई, मनीलाल। ओए मनीलाल,